हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों आज जो सुबह एक वॉशिंग मशीन का स्पिन मोटर खोला था, जो कि उसमें वायरिंग का इशू था, थोड़ा आवाज़ आ रहा था, इस वजह से खोल के लेकर आए। और अभी ये देखिए मोटर है वॉशिंग मशीन का, इसको एक पाकिस्तानी भाई है उससे रिपेयर कराया, वायरिंग चेंज कराया। अभी जाएंगे और जाकर लगाएंगे, क्योंकि अभी ऐसा है ये मौसम ठंडा है तो इस वजह से काम इतना है नहीं। तो वॉशिंग मशीन फ्रिज भी करते हैं, जब ये एसी का काम अच्छे से स्टार्ट हो जाएगा फिर हम लोग वॉशिंग मशीन और इन लोग ये वॉश फ्रिज को काम को फिर हम नहीं पकड़ते हैं, फिर छोड़ देते हैं। मौसम की वजह से हम लोग ऐसा करते हैं, वरना एसी के काम में हम ज़्यादा रहते हैं। ये मोटर है स्पिन, पहले भी शायद कोई किसी ने रिपेयर किया हुआ था, इस वजह से दोबारा से इसमें पानी जाने की वजह से वायरिंग जल्दी ख़राब हो गया था। अभी जाएंगे, दोस्त हमारा आ रहा है गाड़ी लेकर, और अभी हम जाएंगे, जाने के बाद लगाएंगे, फिर आपको देख बताएंगे कैसा है, चलने में कैसी है मशीन। ओके, तब तक के लिए बाय। देखिए वॉशिंग मशीन की, ये वॉशिंग मशीन है, इसकी मोटर देखिए हमने स्पिन मोटर लगा दी है और चेक भी कर ली थी, एकदम ओके है। अभी बस इसमें थोड़ा सा काम रह गया है, जो कि अंदर ड्रम निकाला था तो इसमें रबड़ जो थी ख़राब थी, उसको रबड़ को भी न्यू लाया और ग्लू लगा के लगा दी है। बस थोड़ी देर सूखने के बाद और हम ड्रम लगा देंगे, उसके बाद काम कंप्लीट हो जाएगा। वॉशिंग मशीन जो है हम कस्टमर के घर पे छोड़ देंगे और उसके बाद काम हमारा फाइनल हो जाएगा। ओके, तब प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।